संजय राऊत यांच्याबाबत प्रियांका चतुर्वेदी यांची प्रतिक्रिया समोर आली आहे किरीट सोम यांनी भ्रष्टाचारांना पक्षात घेतले त्यांना कोणी जेलमध्ये टाकत नाही किरीट सोम यांनी ज्याच्यावर आरोप केले ते सर्व त्याच्यासोबत जाऊन बसले भ्रष्टाचाराचे आरोप कोणी सिद्ध केले नाही किंवा त्यांना जेलमध्ये पाठवलं नाही संजय राऊत यांच्यासोबत जे काही झालं आहे ते जनता बघतेय अशी प्रतिक्रिया प्रियांका चतुर्वेदी यांनी दिली चीज कहूंगी क्योंकि संजय राव जी प्रखरता से इन लोगों का है वो देश के सामने दिख रहा है ये वो किरेट सुमाया है जिनका वीडियो आप सभी ने देखा होगा ये वो किरिट सुमाया है जिन्होंने भ्रष्टाचार का आरोप बहुत लोगों पे लगाया फिर वो सब आकर बीजेपी में बैठे हैं या उनके साथी बनकर बैठे हैं तो अब तक उनके ऊपर जो भ्रष्टाचार के आरोप थे वो साब साबित नहीं कर पाए हैं या उनको जेल नहीं पहुंचा पाए हैं पर जो उन्होंने काम किया है संजय राव जी को लेकर वो यहाँ की जनता देख रही है वो देख रहे हैं किस तरीके से उद्धव बाला साहेब ठाकरे जी की जो पार्टी है उभर कर आ रही है सरकार बनाने वाली है तो उनको रोकने का काम किया जाए पर ये कितनी भी कोशिश कर लें कितना भी हमें रोकने की कोशिश कर लें सच्चाई छुप नहीं सकती है पिक्चर हमने देख अपने ट्रेलर देख चुके हैं पिक्चर अभी बाकी है पहले भी जब संजय राव जी को गिरफ्तार किया था हाईकोर्ट ने ऐसा फटकारा था इन लोगों को अभी भी जब ये हम लोग इनकी बेल की सुनवाई होगी या जो भी पंद्रह दिन काटकर आएंगे तो जनता का जो समर्थन मिलेगा वो समर्थन हमें आने वाले समय में हमें विजयी बनाएगा ये हमें पूरा पूरा यकीन कानूनी प्रक्रिया के माध्यम से मिलनी चाहिए थी आज भी वो तुषार आप्टे गायब है तुषार आपते को कब पकड़ा जाएगा कब वो सीसीटीवी फुटेज किसने गायब किए कब जनता के सामने सच्चाई आएगी कब उन बालिकाओं को न्याय मिलेगा वो बच्चियां तो जो जिनके माँ बाप ने आकर एफ दर्ज किया वो तो है पर कितनी और बालिक होंगी नाबालिक लड़कियां होंगी जिसमें स्कूल के अंदर उनके साथ इस तरीके का व्यवहार हुआ होगा तो ये सच्चाई छुपाने के लिए जो काम हुआ है उसकी लड़ाई उस सत्य की लड़ाई हम लड़ते रहेंगे और जो वो पापी के परिवार के हैं उसमें मैं पढ़ना नहीं अक्षय शिंदे यानी जे पाप के लिए है तक कुटुंबा मी काही बोलणार नाही शाळेचा संचालक तुषार आपटे अजूनपर्यंत सापडलेला नाही त्याला कधी पकडणार सीसीटीव्ही कसे गायब झाले त्या पीडित मुलींना न्याय कधी मिळणार खरी परिस्थिती लपवण्यासाठी काम केले जात आहे त्याची लढाई आम्ही लढणार आहोत अशी प्रतिक्रिया खासदार प्रियंका चतुर्वेदी यांनी दिली